विनोद जी। विनोद जी, आपको चाहने वाले ने आपको फ़ोन किया है। आपकी फ़ोन की घंटी आपके पॉकेट में बार बार ट्रिंग ट्रिंग कर रही है। आप एक बार फ़ोन उठा के बात कर लीजिए। विनोद जी, आप कहाँ पे हैं? एक बार फ़ोन उठा के बात कीजिए ना। आपको चाहने वाले ने आपको फ़ोन किया है, किसी को आपसे ज़रूरी बात करनी है। आप कहाँ पे हैं? आप एक बार बात कर लीजिए। उठाइए फ़ोन और बात कर लीजिए। प्लीज़ पिक अप द कॉल विनोद जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल, प्लीज़।